हमारा ये वीडियो केवल मनोरंजन की दृष्टि से बनाया गया है। इसका उद्देश्य किसी के भी कान में उंगली करने का नहीं है। धन्यवाद। कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में हम रोस्ट करेंगे टिकटॉक के छोटे भाई मोज ऐप के वायरल वीडियोस को। जब टिकटॉक पे बैन लगा था तब मैंने सोचा था कि अब हमारे आने वाली पीढ़ी डॉक्टर और इंजीनियर बनने के बारे में सोचेंगे, न कि टिकटॉक सुपरस्टार। लेकिन एक दिन मेरी सारी भावनाओं पे पानी फिर गया जब मैंने देखा मोज ऐप। तो आज आपका बिना देने का स्पीड डाटा ख़राब किए शुरू करते हैं आज का वीडियो शुरू करने से पहले हम एक बार सभी बोलेंगे ओम केरी देवाय नमः। क्या था ये देखने से पहले मैं मर क्यों नहीं गया? हे भगवान, ऐसा नजरिया दिखाने से पहले तूने मुझे उठा क्यों नहीं लिया? क्या भाई मजाक कर लगा रखा है यार। लड़की पहले मना कर देती और लड़की के चारों तरफ करो रिंगा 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 रोजिस, तो लड़की हाँ बोल देगी। चल भोसड़ी के। Hey bro, I got this new iPhone. ये ससुरा ये क्या बोले रे? मैं समझाता हूँ। I got मतलब मैं बकरी हूँ। ससुरा मुंडे से भी लगता है। iPhone ये इसकी अम्मा का फोन है। अंडी भाई का फोन है। हाँ। वाले मारी हूँ रे भाई वाले। टैलेंट है, क्या टैलेंट है इन भाइयों में। सालों टैलेंट की कदर करो। ऐसे टैलेंटेड बच्चे कई सालों में पैदा होते हैं, इसलिए टैलेंट की कदर करो। बस आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। थैंक यू।